स्पॉट नहीं जैसे वेल्ड करवाने के बाद सारा मैंने पेंट कर दिया। इसको ड्राई करेंगे तो ये बाकी इस तरह मैट हो जाएगा। ये आप देखते हैं, ये आगे मैंने पेंट किया हुआ मैट हो जाएगा। पेंट किया था मैंने, ये मैट ब्लैक है, मुँह आ गई। तो अब दोबारा वेल्ड ये करवाया इधर से, दोबारा इधर जो पेंट स्प्रे कर दें।